आज आपको इस वीडियो में सबसे पहले जे और जेड लेटर का साउंड बताऊंगा, फिर उसके बाद जे और जेड लेटर कहाँ पर साइलेंट होता है वो भी बताऊंगा। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। द साउंड ऑफ जे एंड जेड। जे बराबर ज और जेड बराबर ज। चलिए हम आपको इससे संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर बताते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, ज अक्षर में जो बिंदी होती है उस बिंदी का नाम क्या है? उत्तर, ज अक्षर में जो बिंदी होती है उस बिंदी का नाम नुक्ता है। आज का दूसरा क्वेश्चन, आई और जे के ऊपर जो बिंदी होती है उस बिंदी का नाम क्या है? उत्तर, आई और जे के ऊपर जो बिंदी होती है उस बिंदी का नाम टाइटल है। चलिए अब हम आपको जे लेटर का साउंड ज बताते हैं। जे बराबर ज। जैसे जर्नलिस्ट। जर्नलिस्ट मीन्स होता है पत्रकार। जेस्टर। जेस्टर मीन्स होता है मजाकिया। जैम। जैम मीन्स होता है मुरब्बा। जर्नी। जर्नी मीन्स होता है यात्रा। जगलर। जगलर मीन्स होता है बाजीगर। बाजीगर। चलिए अब हम आपको जेड लेटर का साउंड ज बताते हैं। जेड बराबर ज। जैसे झील। झील मीन्स होता है उत्साह। जोन। जोन मीन्स होता है क्षेत्र या मंडल। जिग। जैग। जिग जैग मीन्स होता है टेढ़ा मेढ़ा। जिंक। जिंक मीन्स होता है जस्ता। जूलॉजी। जूलॉजी मीन्स होता है जीव विज्ञान। यहाँ पर जे का साउंड ज है। जैसे जर्नलिस्ट। जर्नलिस्ट मीन्स होता है पत्रकार। जेस्टर। जेस्टर मीन्स होता है मजाकिया। जैम। जैम मीन्स होता है मुरब्बा। जर्नी। जर्नी मीन्स होता है यात्रा। जगलर। जगलर मीन्स होता है बाजीगर। यहाँ पर जेड का साउंड ज है। जैसे झील। झील मीन्स होता है उत्साह। जोन। जोन मीन्स होता है क्षेत्र। जिगजैग। जिगजैग मीन्स होता है टेढ़ा मेढ़ा। जिंक। जिंक मीन्स होता है जस्ता। जूलॉजी। जूलॉजी मीन्स होता है जीव विज्ञान। नोट, जे का साउंड ज होता है और जेड का साउंड ज होता है
और इस ज में बिंदी होते हैं। नोट टी प्लस जेड हो तो वहाँ पर जेड का साउंड स होता है। जैसे चिंटस, चिंटस, चिंटस मीन्स होता है छीट। चिंटसी, चिंटसी, चिंटसी मीन्स होता है कंजूस। देखिए जहाँ पर टी प्लस जेड हो वहाँ पर जेड का साउंड स होता है। जैसे चिंटस, चिंटस मीन्स होता है छीट। चिंटसी, चिंटसी मीन्स होता है कंजूस। एक और विशेष बात, नाम बनाने में जे का साउंड ज होता है और जेड का साउंड ज होता है। जैसे जोगिंदर, जंजीर, नाम बनाने में जे का साउंड ज होता है और जेड का साउंड ज होता है। जैसे जोगिंदर, जंजीर। यदि आप इसका स्क्रीनशॉट न लिए हों तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। चलिए अब हम आपको जे और जेड लेटर का साइलेंट बताते हैं। साइलेंट जे, जैसे मैरी वाना। मैरीवाना मीन्स होता है गांजा या भांग। एल पीनो, एल पीनो, एल पीनो मीन्स होता है मैक्सिको की तीखी लाल या हरी मिर्च। फ्योर्ड, फ्योर्ड, फ्योर्ड मीन्स होता है दंतुर तट। देखिए मैरीवाना, एल्पिनो, फ्योर्ड में जे साइलेंट है क्योंकि जे लेटर का साउंड नहीं बोला जा रहा है। साइलेंट जेड, जैसे लेसे फेयर, लेसे फेयर, लेसे फेयर मीन्स होता है हस्तक्षेप। RENDEZVOUS, रॉन ड्यू
रॉन्ड्यू। रॉन्ड्यू मीन्स होता है मिलन स्थान। देखिए लेजे फेयर और रॉन्ड्यू शब्द में जेड साइलेंट है क्योंकि जेड लेटर का साउंड नहीं बोला जा रहा है। यदि आप इस वीडियो का स्क्रीनशॉट ना लिए हों तो आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। यदि हमारा ये वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करना ना भूलें ताकि आपको इससे बेहतर वीडियो बनाते रहें। और चैनल पर पहली बार आए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको ऐसी ही मोटिवेशन वीडियो मिलते रहें। और सभी